दोस्तों सुप्रभात। आज हम ये कूलिंग फैन ठीक करने जा रहे हैं। जैसा कि ये कहीं कहीं जाम हो रहा है, कहीं अटक रहा है, इसमें कुछ ढीला है, आवाज़ सी आ रही है इसमें। तो अब पीछे से पहले इसका जो लॉक होता है उसको निकालेंगे। इस लॉक को संभल के निकालने के बाद बहुत हल्का होता है। फिर इसकी शाफ्ट को किसी भी चीज़ से दबाएंगे तो ये खुल जाएगा। अब इसके वाशर संभाल के रखने पड़ेंगे अपने को, क्योंकि ये वापस काम आएंगे, मिलेंगे नहीं। और इसकी जो ये फील्ड है, इसके नट ढीले हो रखे हैं, तो इसके पेच को टाइट कर देंगे। अब जल्दी से मैं आपकी टाइम बचाने के लिए इसकी स्पीड और बढ़ा देता हूँ। अब इसकी जो है, इसमें बेरिंग तो लगता नहीं, बुशी है उस टाइप में। अब इसको फिक्स कर दिया। अब हम इसको वापस चला के देखेंगे। अब ये चलने के लिए रेडी, ये वैसे चल चुका है। अब इसको खड़ा रखो, कैसे रखो, चल गया। ओके।